दिल्ली के कई इलाकों में आज झमाझम बारिश। बारिश से मौसम हुआ सुहाना, लोगों को गर्मी से मिली राहत। दिल्ली की चिलचिलाती गर्मी से लोग थे खासा परेशान। आज हुई बारिश दिल्ली की जनता के लिए राहत लेकर आई। देश और दुनिया की खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन दबाएं।